प्यारे बच्चों, वेलकम टू माय चैनल मैथ्स मेड इजी by Shakti Chatterjee. Today I will discuss about trigonometrical problem. See how I solve this problem. Question is here: if sec theta plus tan theta equal to p, then find the value of p square minus 1 by p square plus 1. First you write like this, that is first sec square theta. We know when sec square theta minus tan square theta equal to 1, ये हम लोग जानते हैं. therefore sec square theta is equal to 1 plus tan square theta and sec square theta minus 1 equal to tan square theta. ये आपका हो गया. इसके बाद लिखिएगा tan theta equal to sin theta by cos theta and sec theta equal to 1 by cos theta. इसके बाद आप जानते हैं a plus b whole square equal to a square plus 2ab plus b square. जो चीज आपका इसमें जरूरत होगा वो चीज पहले आप राइट साइड में रात में लिख लीजिएगा. देखिएगा मैथ आपका करने में कोई तकलीफ नहीं आएगी, मैथ अपने आप बनेगा. तो आप देखिए हमने शुरू करते हैं. when sec theta plus tan theta equal to p, therefore p square minus 1 by p square plus 1 equal to sec theta plus tan theta whole square minus 1, because p square minus 1 यहाँ दिया हुआ है इसलिए हम किए हैं. और इसका बाद क्या होगा? sec theta plus 1 tan theta square plus 1. तो इसमें हमारा क्या हो गया? a प्लस बी होल स्क्वायर में आएगा, ए माइनस बी होल स्क्वायर में आएगा. ये बात नहीं, दोनों ए प्लस बी होल स्क्वायर में आ रहा. तो ए माइनस बी होल स्क्वायर हम लिखें, ठीक है, कोई हर्ज नहीं. नाउ आप लिखिए इक्वल टू सेक स्क्वायर थीटा प्लस 2 tan थीटा सेक थीटा plus tan square theta minus 1 by sec square theta plus 2 tan theta sec theta plus tan square theta plus 1. देखिए सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1, तो हम इस जगह tan स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ सेक स्क्वायर थीटा माइनस tan स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1. देयरफॉर सेक स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा, या सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 इज इक्वल टू tan स्क्वायर थीटा भी हम लिख सकते हैं. तो आप यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? इक्वल टू साइन दीजिए या हम लिख सकते हैं 2 tan स्क्वायर थीटा प्लस 2 tan थीटा सेक थीटा. फिर हम एक बार बोलते रहे सेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 इक्वल टू tan स्क्वायर थीटा, इसलिए हम पहले लिख के रखे यहाँ पर. सेम यहाँ भी वही होगा, सेक स्क्वायर थीटा 1 प्लस tan स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू सेक स्क्वायर थीटा. तो यहाँ लिखिए सेक स्क्वायर थीटा, आगे 2 लगा दीजिए, 2 सेक स्क्वायर थीटा प्लस 2 tan थीटा सेक थीटा. देयरफॉर आप क्या कीजिएगा? देयरफॉर देखिए 2 कॉमन जाएगा, 2 कॉमन ले लीजिए. tan थीटा इंटू
tan थीटा नहीं लिखिएगा, यहाँ पर देखिए 2 tan थीटा, यहाँ पर tan थीटा आएगा, tan थीटा, और यहाँ पर sec थीटा रहेगा। देखिए 2 tan स्क्वायर थीटा मैचिंग, 2 tan थीटा sec थीटा मैच हो गया, तो ये लाइन सेटिस्फाई कर रहा है। इसके बाद देखिए 2 sec स्क्वायर थीटा को sec थीटा लेंगे इंटू sec थीटा प्लस tan थीटा। नाउ सी 2 कैंसिल, दिस टोटल यूनिट कैंसिल, तो आपका पास क्या रह गया, ओनली tan थीटा बाई sec थीटा। तो आप इसको आराम से लिख सकते हैं sin थीटा बाई cos थीटा डिवाइडेड बाई 1 बाई cos थीटा। क्योंकि यहां पर हम लिख दिया ऑलरेडी sec थीटा इज इक्वल टू 1 बाई cos थीटा, tan थीटा sin थीटा बाई cos थीटा। तो आपका क्या हो जाएगा, sin थीटा बाई cos थीटा into cos theta is cancelled equal to sin theta. The value is this, sin theta. This is your answer. प्यारे बच्चों, आपको यदि अच्छा लगे आप अपना दोस्त में जरूर शेयर कीजिएगा। तो आप देखें हैं पहले हम इसको लिख के रखे हैं, तो कितना कितना सुविधा हुआ आपको, आप भूलिएगा भी नहीं, करते करते आदमी भूल सकता है, आप भूलिएगा नहीं। आपको यदि अच्छा लगे अपना दोस्त में जरूर शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। जिन्होंने अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।